आओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, आओ बैठो कुर्सी पर, ऐसे नहीं करना, हौली करो। आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोली चटर पटर, कुर्सी बोली चटर पटर। सबसे पहले कौन सुनाएगा? हनी सिंह। कैन यू स्टैंड अप एंड कम हियर। यहाँ खड़ के बोलोगे, यहाँ खड़ जाओ, इधर देखो, ये क्या है? हाथी के बारे में पोएम सुनाओ। एक्शन बोलो ऐसे, हाथी। वेरी गुड, क्लैपिंग करो। अब अरमान, सॉरी मनकीर्त, अरमानों को मनकीर्त, मनकीर्त जा अरमान, आ जाओ। अब पढ़ेंगे अरमान। अरमान बोल के दिखाओ, हाथी ऊंची बोलो। हलवा आओ, आओ बैठो कुर्सी। वेरी गुड। अब खुशमीत, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। कम हियर, कम हियर, मुंह से हाथ निकालो पहले। ये क्या है? हाथी। हाथी के बारे में पोएम सुनाओ। एक्शन भी करो मेरे जैसे। सुंदर, चटर पटर भाई, चटर पटर। वेरी गुड। अब अरमान सुनाएंगे। अरमान कम हियर एंड स्पीक द पोएम नाउ। हाथी। चटर पटर भाई, चटर पटर। अब ये बताओ मुझे, सभी बताओ मुझे, हाथी देखो कितना बड़ा है। कुर्सी पर बैठ सकता है? नहीं, इसीलिए कुर्सी क्या करने लग जाती है? कभी इधर सिर्फ जाती है, कभी इधर सिर्फ जाती है। तो कुर्सी क्या बोलती है? चटर पटर। क्या बोलती है? अब सभी बोलो, सभी। हाथी राजा कहाँ चले?